क्या तुमने सोचा कि कुछ लोग सोते वक्त खर्राटे क्यों लेते हैं? नहीं नहीं मम्मी, मैं आपके बारे में बात नहीं कर रहा, वो तो मैं हूँ। तो देखो, जब हम नॉर्मली सांस लेते हैं तब ऑक्सीजन हमारे नाक या मुंह से होते हुए गले में जाता है और फिर विंड पाइप से होते हुए हमारे फेफड़े में जाता है। अब होता क्या है कि जब हम जगे होते हैं तब हमारे शरीर का हर एक मसल आराम से काम कर रहा होता है, कोई भी रिलैक्स कंडीशन में नहीं होता। पर जब हम सोते हैं तब हमारे साथ हमारे मसल भी सो जाते हैं, मतलब गले के भी मसल आराम कर रहे होते हैं। इसकी वजह से जहाँ से हवा जाती है वहाँ जगह थोड़ी सिकुड़ जाएगी। इससे होगा ये कि जब हवा अंदर जाएगी तो वहाँ जगह कम होने की वजह से वहाँ प्रेशर बन जाएगा। अब प्रेशर की वजह से यहाँ आराम कर रहे मसल गड़गड़ गड़गड़ करके आवाज करने लगेंगे और फिर मशीन चालू हो जाएगा। अरे मम्मी नहीं।